है गुरु रंग तमोहि चुनरिया, है गुरु रंग तमोहि चुनरिया, अपने चाहे मोरे बना दे, है गुरु रंग तमोहि चुनरिया, अपने चाहे। मोहिया मिर्जापुर बड़ा भाव रखते हैं, बड़ा स्नेह रखते हैं। स्नेह रखते हैं, ऐसे बड़ी कोई दौलत नहीं होती। जो भाव रखते हैं ना, ये बहुत ऊंची चीज है, ये शब्दों से पूरा नहीं हो सकता। और हम एक भाग्यशाली हैं शिव चर्चा के माध्यम से हमें आप लोगों को महादेव के छत्रछाया में बैठ करके भजन कीर्तन सत्संग करने का सुंदर अवसर भगवान ने प्रदान किया है। इस अवसर से लाभ उठाइए। नहीं तो 84 लाख योनियां बताई गई हैं और 84 लाख योनि में जो हमारा का जीव है एक कीड़ा मकोड़ा बन करके दूर गिर रहा था। महादेव ने कृपा कर दिया कि हमें आपको मनुष्य बना दिए, मानव बना दिए और मानव का दर्जा सबसे महान बताया गया है। 84 लाख योनियों में सबसे बड़ा कोई है वो है मनुष्य। और जो हमारी आपकी काया बनी हुई है ये भी 5 तत्व से बना हुआ है। रामचरितमानस में बताया गया उसमें हमारा कुछ नहीं है। एक भाव रख करके पूजा करेंगे, भगवान निश्चित है कि स्वीकार करेंगे। यहाँ ये सोच ले कि हम बड़े पंडित हैं, बड़े ज्ञानी हैं, बड़े बुद्धिमान हैं, बहुत बढ़िया भजन गाते हैं, और जिनको तरीका नहीं होता है ना वो ज्यादा अहंकार करते हैं। वो ज्यादा अहंकार करते जिनके अंदर ज्ञान नहीं है। और जो ज्ञानी लोग हैं वो बिल्कुल समझते हैं। यहाँ सोचिए कि बड़े पंडित हैं, बड़े पुजारी हैं, बड़े ज्ञानी हैं, बड़े बुद्धिमान हैं, खूब गाते हैं, खूब नाचते हैं, तो भी पाप हो गया। संसार में ऐसा कोई नहीं जो पापी नहीं है। हमारे मन में केवल कुभाव आ गया, खुद विचार आ गया तो भी पाप हो गया। हमारे बोलने से भी किसी को ठेस लगा तो गया तो भी पाप हो गया। हमारे वाणी से हमारे कर्मों के द्वारा किसी को दुख मिला तो भी पाप हो गया। तो बचा कौन? इससे बचने के लिए क्या करें? बचने के भगवान के सामने खड़े हो जाइए, कान पकड़ लीजिए कि दोबारा गलती नहीं करूंगा। भगवान पापों का पर्वत गला करके जल के समान निर्मल कर देते हैं। इसलिए रामचरितमानस में बताया गया कि मेरा मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छीन भावा। जोड़िए, इनको माँ बनाइए, माँ बन जाएंगे। ये महादेव माँ बन जाएंगे, पिता बनाइए, पिता बन जाएंगे, भाई बंधु सखा बेटी बेटा, और यहाँ तक की पत्नी बनाइए तो महादेव पत्नी भी बन जाते हैं। भगवान का सम्मान करने के, भगवान भक्तों का सम्मान करने के लिए दास बन जाते हैं, नौकर भी बन जाते हैं। भगवान ने कहा हम तो हैं भगत स्वर्ग लोक, पृथ्वी लोक, पाताल लोक। और तीनों लोक में महादेव की लीला चल रही है। महादेव के त्रिशूल में 3 फाल बने हुए हैं, तीनों लोक की रक्षा करते हैं। जो आप लोग बेलपत्र चढ़ाते हैं क्या है? ब्रह्मा विष्णु महेश। हमारा का जीवन क्या है? लड़कपन, जवानी और बुढ़ापी। डॉक्टर साहब दवा देते हैं 3 टाइम खाने के लिए, सुबह दोपहर। यही जीवन है हमारा, यही जीवन है। ऐसी में हम लोग भटके हुए हैं, ममता में फंसे हुए हैं। लोग कहते हैं कि माया पकड़ लिया। मैं कहता हूँ कि माया पकड़ता ही नहीं है, माया को हम लोग पकड़ लेते हैं। मैं, मेरा और मेरी, यही हमारा है, हमारी है। यही
यही तो गलती करते हैं। ये कहना चाहिए कि सब भगवान का है। हम राम जी के नाम जी हमारे हैं। हम राम जी के नाम जी हमारे हैं। हम शिव जी के शिव जी हमारे हैं। सहारे हैं हम रहते उनके सहारे हैं। हम राम जी के राम जी हमारे हैं। दशरथ राज दुलारे हैं। कौशल्या की आँख के तारे हैं। हम राम जी के राम जी हमारे हैं। हम राम जी के राम जी हमारे हैं। हम राम जी के राम जी हमारे हैं। हम राम जी के राम जी हमारे, हम शिव जी के शिव जी हमारे। दूसरा आपका कौन है? दूसरा कोई है आपका? कोई साथ देगा? कोई साथ देने वाला है? कहा गया कि साथी बनाओ उनको जो साथी का साथी बनाओ उनको जो साथी का समझा। रोज चलौआ होत रहा। अब जब से हम लोग भोलेनाथ के गुरु मान के पूजा करत हई, कहीं कुछ नहीं रह गया। रोज देर चर्चा में आवत रोज हलवा हम कहीं कुछ ढोलकिया बाजन करे है का हारमोनिया में कोनो मंत्र गाता काहे से रात लोग के बुआ थई भगवान। अगर चर्चा में आवत और चर्चा करावत करावत इतना सुख शांति होइया कि सब चैन से रोटी खाया। ओझा का कोई जरूरत नहीं रह गया जब से भोलेनाथ के गुरु मान के पूजा होता। तो भाई भाई बहनी अगे सब तक पहुंचाई दे महादेव। इनकर इतना हमारा लोग लगन लग गई बा कि हम सब नहीं में एकदम सुनी के रही घर की गति से कोई मतलब नहीं है, कोई परवाह नहीं है। महादेव के नाम दे दे महादेव याद करिए। तुम देखा चाहे नहीं देखा, लड़का बच्चा सब देखा था नहीं। उनके माथे हम लोग छोड़ के जहाँ होता तहाँ हम लोग चल देते महादेव के शरण में। अब यही से कहते भाई वहाँ 3 सूत्र मिला हुआ, 3 सूत्र का पालन कर। धीरे धीरे हो धीरे धीरे हमारे रखना में अइहा भोला धीरे धीरे। माता के दरबार में बड़ा मजा आ रहा है। बड़े भाग्य से आप लोग आए हो। अरे राम जी चले ससुराल हो मेरी आगे ना राम जी चले ससुराल हो मेरी आगे ना
कावड़ी जी खुशी हो गई। पार्वती के पास कहते हैं, हर हर महादेव शंभो काशी विश्वनाथ शंभो। हर हर महादेव शंभो काशी विश्वनाथ शंभो। काशी विश्वनाथ शंभो, मैया पार्वती शंभो। काशी विश्वनाथ शंभो, मैया पार्वती शंभो। हर हर महादेव शंभो काशी विश्वनाथ शंभो। काशी विश्वनाथ शंभो, मैया पार्वती शंभो। काशी विश्वनाथ शंभो, मैया पार्वती शंभो। हर हर महादेव शंभो काशी विश्वनाथ बजाने वाले हम इन लोगों का और रामराज जी आए और इस माता जी के दरबार में बहुत बहुत सारे
खुशियाँ लोगों को दिए, इसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ आप लोगों का। और माता बहनों जो हमारे बड़े हैं उनको मैं प्रणाम करता हूँ और जो छोटे हैं उनको आशीर्वाद। इसी कड़ी में मैं आप लोग से बहुत खुश हूँ कि माता के दरबार में कम से कम इसी बहाने आप लोग आ रहे हैं और उनकी खुशियों में उनको हंसा रहे हैं, बुला रहे हैं और इनका जो है आनंद ले रहे हैं। तो इसी चीज में मैं एक चीज आप लोगों को बड़े ध्यान से सुनिएगा। देखिए बाबा जी ने बहुत चीज बोला है। देखिए भगवान के नजदीक जाने के लिए बहुत तपस्या करनी पड़ती है, लेकिन कलयुग में कोई ज्यादा परिश्रम करने की जरूरत नहीं है। खाली 2-3 बातें ध्यान रखिए। एक तो ये बात है कि अपने खान पान में शुद्धता लाइए। जब हमारा खान पान शुद्ध नहीं रहेगा तो भगवान का वास कभी नहीं होता। और कर्म अपना अच्छा सुधारिए और नाम जाप निरंतर करते रहिए। इसी कड़ी में एक चीज मैं आप लोग को उदाहरण के तौर पर समझाना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ। जो अपने एक ऋषि हुए जिनका नाम जो है आप लोग को सबको मालूम है, जिनको जंगल में रहते थे और उनको राम नाम भी नहीं कहने आता था। मेरे ख्याल से आप लोग समझ गए होंगे। और उनका खान पान इतना खराब था, लेकिन ऐसी अवस्था में उन्होंने उल्टा नाम जपते जपते वो ब्रह्म ऋषि हो गए। तो हम लोग सब हो सकते हैं, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। जब वो इतना घिनौना काम करते थे, इतना घिनौना उनका भोजन था, बोलने नहीं आता था, तो हम लोग तो भगवान के दिया से बहुत चीज का ज्ञान दिया हुआ है। इसी कड़ी में मैं आप लोगों का और उदाहरण देना चाहता हूँ कि अजामिल था, अपने बेटे का नाम नारायण रखा था और वो नारायण नाम लेते लेते उसकी मुक्ति हो गई। और इसी कड़ी में एक चीज और भी नाम आता है प्रहलाद का। प्रहलाद जो है अपने बाप के विरोधी थे, क्योंकि उन्होंने राम नाम का सहारा लिया था, लेकिन उनके ऊपर कितनी आदताएं की गई, लेकिन उन्होंने नाम जाप छोड़ा नहीं और नाम जाप के सहारे सारे कष्ट को झेल गए, यहाँ तक कि भगवान को भी आना पड़ा और जो है उनके बाप को मार करके उनको जो है ये उदाहरण पेश किया कि नाम जाप में इतनी शक्ति है। अगर आज के कलयुग में नाम जाप का सुमिरन अगर जो निरंतर करता रहेगा और उसका कल्याण होना ही है। इसलिए नाम जाप बहुत मुश्किल है, अभ्यास करिए। बिना अभ्यास के ये सब आता नहीं है। देखिए आज माता का दरबार आज सजा है, हम लोग को बहुत खुशी हो रही है। व्यासपीठ के पंडित जी आए हुए हैं और इतना रौनक देख रहे हैं, ये सब माता की कृपा से है और हम लोग में कोई ऐसी शक्ति नहीं है। हम लोग एकदम बहुत जो है गिरे हुए इंसान हैं, लेकिन इनकी कृपा से हम लोग कहां से कहां जा सकते हैं। इसी के साथ ही एक बार बोलिए सेना वाली की, बोलो पहाड़ा वाली की, बोलो माँ विंध्यवासिनी की, हर हर महादेव। भगवान सबका कल्याण।